हेलो गाइस, तो आज हम बनाने जा रहे हैं इडली। मैंने इडली का बैटर पहले से तैयार करके रख लिया था। अब इसमें डालेंगे इनो डालने से इडली और सॉफ्ट बनती है। अब इसको अच्छे से मैश करेंगे। अब इसमें नमक, थोड़ा सा मिर्च डालेंगे क्योंकि मेरे बच्चे मिर्च कम खाते हैं। इसको अच्छी तरह फेंट लेंगे। एक तरफ ये पतीले में हमने थोड़ा सा पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। ये इडली के स्टैंड में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे जिससे बैटर नीचे चिपकता नहीं है। अब इसमें बैटर भरेंगे। और देखिए, एक तरफ हमने सांभर बनाया है। सांभर की रेसिपी मैं आपको अगली उसमें बताऊंगी। हमारी इडली बनके तैयार है और ये गर्मा गर्म हमने सर्व करी।